ये जो रेसिपी है ना, इसे देखते ही आपके मुंह में पानी आने वाला है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाने का तरीका बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। तो इसके लिए हमने यहाँ पे जो हरे मूंग होता है ना, वो ले लिया है और थोड़ा सा चना भी है, हमने भिगो के रख दिया था और हरे मूंग को थोड़ा साफ़ कर लिया था। इसका ऊपर का जो हरा छिलका था इसे निकाल दिया। यहाँ पे थोड़ा सा अदरक और 2-3 हरी मिर्च दे के इसका पेस्ट बना लिया। अभी हम यहाँ पे देंगे 1 कटोरी सूजी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम देंगे थोड़ी सी नमक, थोड़ी सी साबुत जीरा और धनिया के पत्ते। तो मैं यहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, क्योंकि जब हमने चना और मूंग को पीसा था तो मैंने यहाँ पे 3-4 चम्मच पानी देके पीसा था, इसीलिए पानी मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए। अगर आपको चाहिए होगा तो आप थोड़ा सा पानी का भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे अभी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि सूजी जो है ना ये फूलेगी। तो 10 मिनट के बाद इसमें हम थोड़ा सा बेकिंग सोडा दे रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं भी दोगे तो भी अच्छी बनेगी, और अगर दोगे ना थोड़ा जालीदार बनेगी। तो अभी हम बेकिंग सोडा दे के एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी हम करेंगे इसे स्टीम करने के लिए मैंने पानी साइड में गर्म बैठा दिया है। अभी इसे इस तरह से लेंगे, बॉल्स बनाएंगे। थोड़ा हाथों में तेल या घी लगा सकते हैं ताकि ये हाथों में ना चिपके। अभी ये देखिए डोनट की शेप में, जो मेदू बड़ा होता है ना, मेदू बड़ा की तरह करेंगे, शेप देंगे और इसे स्टीम करेंगे। तो मैं एक एक करके सारे जो है ना सेम इसी तरह से कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे इसे स्टीम करने वाली हूँ। तो आप अपने घर में जो भी स्टीमर है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे स्टीम करेंगे। तो ये देखिए 15 मिनट में जो है वो हो चुका है। इसके साइज़ भी काफ़ी बड़ी हो चुकी है थोड़ा, क्योंकि हमने यहाँ पे बेकिंग सोडा जो दिया था। अभी हल्का एक तड़का लगाएंगे। थोड़ा सा सरसों का तेल में यहाँ पे साबुत जीरा देंगे, यहाँ पे कटी हुई हरी मिर्च देंगे और यहाँ पे चिली फ्लेक्स देंगे। चिली फ्लेक्स से एक टेक्सचर आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखिए, और धनिया के पत्ते देंगे और इसे हल्का थोड़ा फ्राई होने देंगे। इसके बाद जो है ना, जो मेदू बड़ा है, मैं यहाँ पे मेदू बड़ा ही बोल रही हूँ क्योंकि ये देखने में मेदू बड़ा की तरह है। इसे यहाँ पे देंगे, अलट पलट करके दोनों तरफ से इसे अच्छी तरह से लगा लेंगे और आपका जो टेस्टी नाश्ता है वो तैयार है। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, या तो आप नाश्ते में भी इसे खा सकते हैं, शाम के टाइम में चाय के साथ में भी खा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो रेसिपी है वो तैयार है, और मुझे लगता है ये जो रेसिपी आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आई है और आप भी ज़रूर इसे घर में बनाने वाले हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये देखिए अभी मैं हस्बैंड को देने वाली हूँ इसे चाय के साथ। इसके साथ कोई अच्छी सी चटनी भी ले सकते हैं।